हेलो दोस्तों, स्वागत है हमारे YouTube चैनल पर। दोस्तों आप लोगों को आज मैं फ्लड लाइट के बारे में बताऊंगा। दोस्तों ये फ्लड लाइट 400 वाट का है। दोस्तों आप लोगों को जो भी साइज का और जैसे ही मॉडल का फ्लड लाइट चाहिए आप हमें फोटो शेयर कर सकते हैं। अगर ये वाला चाहिए तो आपको मिल जाएगा अलग अलग साइज में, अलग अलग वोटेज में। दोस्तों हमारे यहाँ इंडोर आउटडोर सभी तरह के लाइट बनते हैं। आप लोगों को जो भी लाइट की रिक्वायरमेंट हो आप हमें दिए गए व्हाट्सएप नंबर पर बता सकते हैं। हमारा खुद का मैन्युफैक्चरिंग है, हमारी खुद की ड्राइवर है, हमारा खुद का डिजाइन पीसीबी वगैरह है, हमारा खुद का ड्राइवर डिजाइन है, पोर्टेड ड्राइवर भी है दोस्तों, डीओबी भी है दोस्तों। कोई से भी लाइट की अगर आप लोगों को रिक्वायरमेंट हो तो आप हमारे दिए गए व्हाट्सएप नंबर से कांटेक्ट कर सकते हैं। धन्यवाद।